Tutor Marine Engineering Lectures. This is our fifth lecture of Marine Pump. In this lecture, we will going to discuss about one of the most important topic which is mostly always and frequently asked by TME interview and MMD oral swab surveyor. So in this lecture, we will going to deal with what is NPSH, what is net positive suction head, what is net positive suction head available, what is net positive suction head required, how much net positive suction head available is greater than net positive suction head required as per Hydraulic Institute. And in this lecture, we will also going to discuss about causes of cavitation. So without wasting much time, let's discuss our lectures. So last lectures mein hum logon ne baat kiya tha, what is cavitation? And actually, what is cavitation? Cavitation is a phenomenon in which if suction pressure of any fluid falls below the vapor pressure of fluid at that specific temperature, it's called cavitation. Maine ye definitions last lectures mein explain kiya tha. Last lectures mein hum logon ne ye bhi baat kiya tha how cavitation occurs. Okay, but in this lecture, before going to net positive suction head, net positive suction head available, net positive suction head required, इस लेक्चर्स में सबसे पहले हम बात करेंगे व्हाट आर द काउजेस ऑफ कैविटेशन. लास्ट लेक्चर्स में हम लोगों ने देखा था व्हाट इज कैविटेशन एंड हाउ कैविटेशन अकर्स. इस लेक्चर्स में हम बात करेंगे काउजेस ऑफ कैविटेशन. ओके, फर्स्ट हमारी टॉपिक है काउजेस ऑफ कैविटेशन. So, अगर आपने लास्ट लेक्चर्स की वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज आई बटन पे आप जाएं और लास्ट लेक्चर्स की वीडियो आप देखें, क्योंकि आज की जो लेक्चर्स है प्रीरिक्विजिट होनी बहुत जरूरी है लास्ट लेक्चर्स की. ओके, सो लास्ट लेक्चर्स हम लोगों ने बात किया था व्हाट इज कैविटेशन, हाउ कैविटेशन ओकर्स, बट इन दिस लेक्चर्स वी विल गोइंग टू डील विद कॉजेस ऑफ कैविटेशन एंड आफ्टर द कॉजेस ऑफ कैविटेशन वी विल आल्सो गोइंग टू डील विद नेट पॉजिटिव सक्शन हेड. ओके, so first, what are the causes of cavitation? First reason is due to low suction pressure or due to the availability of low NPSHA. NPSHA means net positive suction head available. Due to low net positive suction head available, because of low net positive suction head available, this cavitation occurs. Because of low suction pressure, or just we can say because of low NPSHA. NPSHA means net positive suction head available. ये term मैं अभी थोड़ी देर बाद discuss करूँगा. What is net positive suction head available? Okay. So cavitations occur because of low suction pressure. Okay, if suction pressures fall below the vapor pressure of fluid at that specific temperature, okay, and we just say if suction head falls below the vapor pressure head, then it causes cavitation. Iski explanation bhi maine detailed di thi last lectures mein, aap dekh sakte ho last lectures. Okay, so this is our first causes. Now, second cause, increase of the temperature of the pumped liquid. Increase of the temperature of pumped liquid, which leads to increase in vapor pressure. Okay, so this is also one of the cause which leads to cavitation. Okay. Now, third one, increase in the fluid velocity at the pump suction. Increase in the fluid velocity at the pump suction. Okay, agar hamari fluid ki velocity increase ho, तो इससे हमारी क्या होगी, जो फ्रिक्शनल लॉसेस होगी, फ्रिक्शनल हेड होगी, वो भी हमारी इंक्रीज होगी. ओके, सो एज पर बर्नौलीज थ्योरम, अगर हमारी इंक्रीज इन फ्लूइड वेलोसिटी एट द पंप सक्शन होगी,
अगर हमारी फ्लूइड की वेलोसिटी इंक्रीज होगी, मीन्स हमारी क्या होगी, प्रेशर डिक्रीज होगी, ऑपरेटिंग प्रेशर हमारी डिक्रीज होगी टू मेंटेन द कंसिस्टेंसी ऑफ बर्नौली थ्योरम। ओके, सो अगर हमारी ऑपरेटिंग प्रेशर फॉल्स डाउन बिलो द वेपर प्रेशर ऑफ दैट स्पेसिफिक टेम्परेचर, दैट इट लीड टू पाउच कैविटेशन। दिस इज द थर्ड रीजन फॉर कैविटेशन। ओके, फोर्थ वन इज रिडक्शन ऑफ द फ्लो एट द पंप सक्शन। रिडक्शन ऑफ द फ्लो एट द पंप सक्शन, सभी हमारी क्या होगी, कैविटेशन होगी। बट ये सेंटेंस मैं आपको जब मैं कैरेक्टरिस्टिक्स कर्व्स ऑफ पंप्स में पढ़ाऊंगा तो मैं इसको बेटर तरीके से समझा सकता हूं। ओके, अभी थोड़ी रिलेट करनी डिफिकल्ट है, तो ये सेंटेंस जो होगी हम कैरेक्टरिस्टिक्स कर्व्स ऑफ पंप्स जब पढ़ेंगे तो मैं आपको ये ब्रीफली ये समझाऊंगा। ओके, सो दिस इज आवर फोर्थ पॉइंट। नाउ फिफ्थ कॉज इज अनडिजायरेबल फ्लो कंडीशंस बाय ऑब्स्ट्रक्शंस कॉज्ड बाय शार्प एल्बोस पाइप बेंडिंग इटीसी। अनडिजायरेबल कॉज्ड मींस व्हाट, सपोज एक्चुअली हमारी क्या है, सपोज अगर हम लोगों ने जो हमारी सिस्टम है, एक्चुअली जो भी हमारी सेंट्रिफ्यूगल पंप सिस्टम है, ओके, एक हमारी वो क्या एक सिस्टम है जिस पर हमारी क्या होती है, सक्शन लाइन में हमारी स्ट्रेनर्स इनकॉर्पोरेटेड होती है, डिफरेंट फिटिंग्स इनकॉर्पोरेटेड होती है, सच एज नॉन रिटर्न वाल्व्स और जस्ट से फूड वाल्व्स होती है, बेंडिंग हो सकती है जिससे हमारी क्या होती है, मेजर लॉसेस होती है। ओके, सो अगर मोर नंबर्स ऑफ बेंडिंग्स होगी, ओके, मोर नंबर्स ऑफ फिटिंग्स होगी, मोर नंबर्स ऑफ वाल्व्स होगी, मींस क्या है, एक्चुअली क्या है, अनडिजायरेबल कॉज्ड है, यहां पर क्या हो रही है, ऑब्स्ट्रक्शंस हो रही है। ओके, जिससे हमारी क्या होगी, फ्रिक्शनल लॉसेस इंक्रीज होगी, मेजर लॉस इंक्रीज होगी, जिससे हमारी क्या होगी, जो ऑपरेटिंग प्रेशर होगी विच माइट बी मे बी फॉल्स बिलो द वेपर प्रेशर ऑफ फ्लूइड एट दैट स्पेसिफिक टेम्परेचर एंड विच लीड्स टू कैविटेशन। ओके, सो बी इंश्योर दैट जो भी हमारी बेंडिंग्स है, मोर नंबर ऑफ फिटिंग है, सो हमें रिक्वायर्ड लेवल तक रखनी है बेंडिंग्स फिटिंग्स, ताकि हमारी मेजर लॉसेस हम कंपनसेट कर सकें। Got it? So because of this reason, fifth one is all about that. Now the last reason is pump is not select correctly. Pump not select correctly. इसकी मतलब क्या है? First of all, see. Every pump has its own net positive suction head available. Okay, each pump की हमारी एक unique net positive suction head available हो सकती है। Actually मैं यहाँ unique तो use नहीं कर सकता, but yes means एक different net positive suction head available होती है। Okay, so be ensure that suppose हमारी pump की design, जो हम लोगों ने pump design किया है, उसकी हमारी head क्या है, अकॉर्डिंगली हमें नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल सेट करनी होती है। ओके, एंड जो नेट पॉजिटिव सक्शन सेट रिक्वायर्ड होती है वो तो हमें कंपनी की तरफ से मिलती है, उस पर मैं अभी डिस्कस करूंगा। सो एक्चुअली पंप इफ पंप नॉट सेलेक्ट करेक्टली मींस जितनी प्रेशर डेवलप करनी है कॉरस्पॉन्डिंग टू हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल होनी चाहिए। अगर जितनी हमें हेड डेवलप करनी है, जितनी हमें प्रेशर डेवलप करनी है उस स्पेसिफिक पंप से, अगर उससे हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल उसके करस्पोंडिंग होनी चाहिए, अगर उसके करस्पोंडिंग जितनी प्रेशर हमें डेवलप करनी है, जितनी हेड हमें डेवलप करनी है उसके करस्पोंडिंग अगर नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल बिलो है, फॉल्स डाउन है, तो हमारे यहाँ पर कैविटेशन हो सकती है। तो बी इंश्योर दैट बिफोर सेलेक्टिंग द पंप। Okay, so these are the different causes of cavitation. I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आई होगी। अगर आपको कोई doubt है तो आप नीचे comment box में आप comment कर सकते हैं। Okay, so now move to our next topic, that is net positive suction head. What is NPSH? NPSH. What is net positive suction head? How can we define
net positive suction head. The extra head available at the inlet of pump to over the vaporization head and loss due to friction head is only called net positive suction head. Extra head available at the inlet of pump to over the vaporization head and loss due to friction head is called NPSH, that is net positive suction head. What does it mean? Extra head available at the inlet of pump to over the vaporization head and loss due to friction head. What does it mean? First of all, net positive suction head means what? And mathematically, if you look, the total suction head, that is total suction head minus vapor head. Net positive suction head is what? The total suction head minus vapor head. Means total suction head consists of two types, that is one is static and other one is dynamic. That is static head plus dynamic head minus it is vapor head. Okay, net positive suction head, that is total suction head minus vapor head. मैं सारी चीज आपको समझाऊंगा, कॉन्सेप्चुअली मैं बात करूंगा. ओके, अभी मैं आपको जो भी एक्चुअली नेट पॉजिटिव सक्सन हेड मैथमेटिकली एक्सप्रेशन में आपको दे देता हूं एंड फिर मैं डेफिनेशन एंड मैथमेटिकली एक्सप्रेशन को रिलेट करूंगा और मैं आपको कॉन्सेप्ट वाइज में समझाऊंगा. ओके, नाउ स्टैटिक सक्सन हेड, दैट इज प्रेशर हेड ओनली, नेम इटसेल्फ स्टैटिक. ओके, दैट इज प्रेशर हेड, पीएस बाय रोजी, दैट इज स्टैटिक हेड प्लस डायनेमिक हेड. फ्लूइड की कुछ वेलोसिटी होगी, सक्शन वेलोसिटी होगी, दैट इज बीएस स्क्वायर बाय टू. ओके, ये टर्मिनोलॉजी मैं बर्नौलीज थ्योरम से भी ऑब्टेन कर सकता हूं. ओके, सपोज सम एक आप लो, ओके, एक हमारी सम 0.1 होगी एंड हमारी सक्शन जो हमारी होगी वो 0.2 होगी एंड 0.1 एंड 0.2 में आप बर्नौलीज थ्योरम लगाओ. 0.1 में हमारी क्या होगी? एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर रोजी, अगर मैं हेड के रिलेशन में अगर बात करूं, प्लस हमारी वेलोसिटी, तो वहां पर हमारी जीरो होगी. वाई वेलोसिटी जीरो एट सम लेवल, बिकॉज जो हमारी सम की जो एरिया है, जो टैंक की जो एरिया है, ओके, एंड कंपेयर टू द डायमीटर ऑफ पाइप, ओके, वो हमारी क्या होगी, वहां पर इतनी एरिया ज्यादा है तो हमारी वेलोसिटी नेग्लिजिबल होगी एज कंपेयर टू पाइप. ओके, तो हमारी वेलोसिटी मैं नेग्लेक्ट कर दूंगा एंड जो हमारी जेड होगी, डेटम लाइन हम लोगों ने सपोज सम फी लिया तो वहां पर जीरो होगी. ओके, एंड इक्वल टू जो भी हमारी प्रेशर हेड होगी, सक्शन प्रेशर दैट इज पीएस बाय रो जी प्लस वेलोसिटी हेड दैट इज वीएस स्क्वायर बाय 2g प्लस सम कुछ हेड होगी, अपनी हेड होगी स्टैटिक हेड एंड प्लस फ्रिक्शनल हेड. ओके, तो ये सारी चीजें आप बर्नौलीज थ्योरम से भी ऑब्टेन कर सकते हो. ओके, माइनस वेपर हेड दैट इज hv, दिस वेपर हेड दैट इज hv, बट मैं इसे प्रेशर के टर्म में कैसे लिखूंगा? pv बाय रो जी. ओके, दिस इज NPSH, दैट इज नेट पॉजिटिव सक्शन हेड. इतनी आपको क्लियर है? नाउ अब हम बात करते हैं इसकी कॉन्सेप्ट. जो हमारी
नेट पॉजिटिव सक्शन हेड है, मैंने डेफिनेशंस में क्या लिखा है, सम एक्स्ट्रा हेड अवेलेबल एट द इनलेट ऑफ पंप टू ओवर द वेपोराइजेशन हेड एंड लॉस ड्यू टू फ्रिक्शन हेड। ओके, मींस व्हाट, ये हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड जो है, ओके, एंड ये हमारी क्या सक्शन हेड है, ओके, तो हमारी जो भी हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड होगी, हम क्या करेंगे, जो वेपर प्रेशर की जो हेड है, उस कोरिस्पोंडिंग टू वेपर प्रेशर हेड उतनी हम माइनस करेंगे। क्यों? टू अवॉइड वेपोराइजेशन, टू अवॉइड फॉर्मेशन ऑफ बबल्स एट द सक्शन लाइन और एट द आई ऑफ इंपेलर। ओके, सो उसे अवॉइड करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये प्रेशर हेड तो माइनस करना ही होगा। जो हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड है, ये हमारी क्या हो रही है, टोटल सक्शन हेड माइनस वेपर हेड, हम वेपर हेड को यहां माइनस करेंगे ही करेंगे, हमें करनी ही है, क्योंकि टू अवॉइड द वेपोराइजेशन, टू अवॉइड द फॉर्मेशन ऑफ बबल्स एट द पंप सक्शन एंड आई ऑफ इंपेलर, दैट्स व्हाई हमें क्या करना है, वेपर हेड हमें सब्सट्रैक्ट करनी है, इतनी हेड तो हमें टोटल हेड से हमारी इतनी हेड तो हमें सब्सट्रैक्ट करनी ही करनी है। सब मैं इसे आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं, एज ए सीफेरर, ओके, आप एक सीफेरर हो, तो बट आपकी जो लाइफ जो होती है कुछ डिफरेंट होती है। क्यों डिफरेंट होती है? क्योंकि सपोज 12 मंथ्स में, ओके, 12 मंथ्स, सपोज मैं यहां पर एग्जांपल लेकर आपको समझाता हूं, 12 मंथ्स आपके पास है, ओके, 12 मंथ्स में आप लोगों के पास, हमारे पास दो ऑप्शंस होती है। फर्स्ट ऑप्शन, सपोज मैं एक एग्जांपल लेकर चल रहा हूं, 8 मंथ्स आपको सी सर्विस देनी है एंड 4 मंथ्स आप अपने घर पर रहोगे, ओके, यहां 8 मंथ्स आपकी लाइफ प्रोफेशनल्स लाइफ होगी, ओके, यहां पर आपको सी सर्विस देनी है, यहां पर आपकी अर्निंग होगी, यहां पर आपकी सर्वाइवल डिपेंड करती है, बट ये 4 मंथ्स जो है आप अपनी फैमिली के साथ स्पेंड करोगे, अपने फ्रेंड्स के साथ स्पेंड करोगे, अपने लव्ड वंस के साथ स्पेंड करोगी, तो ये जो 4 मंथ्स है आप अपने फैमिली को दे रहे हो, बट ये 8 मंथ है आप क्या कर रहे हो, सी सर्विस है आपकी 8 मंथ, तो बट आपके पास टोटल कितनी है, 12 मंथ है, 12 मंथ्स है, लेकिन आपको फॉर सर्वाइवल, अगर आप ओनली सेलिंग पे डिपेंडेंट हो तो फॉर सर्वाइवल, ओके, आपको 8 मंथ तो ये देनी ही देनी है, आपके पास कितने महीने बचे, आपके पास कितने मंथ्स बचे ताकि आप अपने फैमिली के साथ स्पेंड कर सको, 4 मंथ्स, ओनली 4 मंथ्स, मींस आपके पास नेट पॉजिटिव क्वालिटी टाइम विद फैमिली कितनी है, 4 मंथ्स। सेम यहां पर ये कंडीशन, दैट इज नेट पॉजिटिव सक्शन हेड, ये अगर हमारी टोटल सक्शन हेड है तो माइनस वेपर हेड होगी ही होगी, क्योंकि इतनी तो हमें रिक्वायर्ड है ताकि हम अवॉइड कर सकते हैं वेपोराइजेशन। सेम इतनी हमें रिक्वायर्ड है 8 मंथ सी सर्विस, ताकि हम अपनी जो भी लाइफ जो है स्पेंड कर सके, सर्वाइव कर सके, 8 मंथ में सी सर्विस देनी ही देनी है। सेम वाइज यहां पर भी है, जो वेपर प्रेशर सक्शन हेड, जो वेपर प्रेशर हेड जो है इतनी तो माइनस होगी होगी ताकि हम अवॉइड कर सके वेपर्स फॉर्मेशंस, तो हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड कितनी हुई, दैट इज टोटल सक्शन हेड माइनस वेपर हेड, दैट इज हमारी नेट पॉजिटिव क्वालिटी टाइम विद फैमिली कितनी हुई, 12 मंथ्स माइनस 8 मंथ, दैट इज 4 मंथ। सेम हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड कितनी हुई, टोटल सक्शन हेड माइनस वेपोराइजेशन हेड, वेपोराइजेशन हेड मैं क्यों माइनस कर रहा हूं, क्योंकि इतनी हेड तो हमें चाहिए ही चाहिए टू अवॉइड द फॉर्मेशंस ऑफ वेपर्स, टू अवॉइड द फॉर्मेशंस ऑफ बबल्स एट द पंप सक्शन और एट द पाइप सक्शन और एट द इनलेट ऑफ इंपेलर। ओके, सो दैट्स व्हाई हमें, सो ये हमारी NPSH होती है, दैट इज कॉल्ड नेट पॉजिटिव सक्शन है। ओके, सो आई होप आपको समझ में आ गई होगी, और भी मैं इसे एग्जांपल के साथ रिलेट कर सकता हूं। सपोज नेट पॉजिटिव सक्शन हेड, एक सिंपल डेफिनेशंस बोले आप, सक्शन प्रेशर, ओके, सक्शन प्रेशर कितनी दूर है वेपर प्रेशर से विद पॉजिटिव क्वांटिटी, बट हमारी पॉजिटिव क्वांटिटी होती है। सपोज हमारी सक्शन प्रेशर, सपोज हमारी टोटल सक्शन हेड हमारी 10 यूनिट है एंड हमारी वेपर प्रेशर हेड हमारी 5 यूनिट है, तो हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड कितनी होगी, 10 माइनस 5 दैट इज 5 यूनिट। ओके, तो इसका मतलब क्या हुआ, हमारी सक्शन प्रेशर हेड हमारी 5 यूनिट अहेड है वेपर प्रेशर हेड से।
ओके हमारी टोटल सक्शन है 10 है 10 यूनिट है एंड हमारी वेपर प्रेशर है हमारी 5 यूनिट है दैट इज व्हाट इज NPSH 10 माइनस 5 दैट इज 5 इसका मतलब क्या हुआ ओके इसकी मतलब हमारी ये है सक्शन प्रेशर जो है जो सक्शन प्रेशर हेड है वो हमारी वेपर प्रेशर हेड के 5 यूनिट अहेड है इन पॉजिटिव होनी चाहिए ओके तभी हमारी NPSH डिफाइंड होगी एंड दिस इज ओनली कॉल्ड NPSHA दैट इज नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल दैट इज PS माइनस PB इन प्रेशर ये हमारी सक्शन हेड है तो मैं इसे हेड के टर्म में लिखूंगा दैट इज PS / रो जी माइनस PB / रो जी ओके सो यही हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल होती है नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल क्या है आपकी सक्शन प्रेशर हेड कितनी अहेड है हमारी corresponding to vapor pressure heads okay but in positive quantity हमारी positive होनी चाहिए okay मैं ये बात करूँ तो ये हमारी always positive होनी चाहिए greater than zero okay अगर ये हमारी smaller than zero होगी तो हमारी ये cavitation होगी okay ये हमारी always positive होनी चाहिए this term हमारी always positive होनी चाहिए ये आप देख रहे हो ये हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए अगर ये नेगेटिव होती है तो कैविटेशन तो होना ही होना है इसमें कोई डाउट नहीं है बट ये हमारी हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए टू अवॉइड कैविटेशन ओके इतनी आपको क्लियर है नाउ नाउ दिस इज व्हाट कॉल्ड नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल नाउ टेल मी देन व्हाट इज नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड ओके हम लोगों ने दो चीजें पढ़ा वन पहला चीज नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल एंड सेकंड वन इज नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड अभी हमारी क्या होती है फर्स्ट ऑफ ऑल एक मैं सिंपल सी एक लाइन डायग्राम आपको दिखाता हूं सबको ये हमारी क्या ओके ये हमारी टेल मी वन थिंग ओके ये जो हमारी सक्शन प्रेशर है ओके ये आफ्टर स्ट्रेनर है ये जो आप सक्शन प्रेशर देख रहे हो ये हमारी आफ्टर स्ट्रेनर है मींस हमारी यहां पर ये हमारी सक्शन प्रेशर पीएस है ओके बट अभी भी हमारी फ्लूइड को पंप तक रीच करने में अभी भी इतनी डिस्टेंस ट्रेवल करनी है गेटिंग ऑन स्ट्रेनर के बाद जो हमारी प्रेशर है वो हमारी पीएस है इतनी आपको समझ में आ गई है बट उसके बाद भी अभी हमारी फ्लूइड को हमारी सक्शन प्रेशर से आई ऑफ इंपेलर तक ट्रैवल करनी है ये जो मैं इक्वेशंस लिखा हूं दैट इज नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल दैट इज पीएस / रो जी माइनस पीवी / रो जी एंड पीएस जो हमारी क्या ये सक्शन प्रेशर है सक्शन प्रेशर गेज हमारी कहां लगी है स्ट्रेनर के बाद लगी है जहां पर हम सक्शन प्रेशर दोस्त से हम रीड कर रहे थे वो हमारी सक्शन प्रेशर है बट आफ्टर स्ट्रेनर हमारी फ्लूइड ट्रैवल करेगी सक्शन जो भी स्ट्रेनर है उसके बाद से हमारी आई ऑफ इंपेलर तक हमारी क्या होगी फ्लूइड की ट्रैवल होगी मींस हमारी फ्लूइड ट्रैवल करेगी वहां पर कुछ लॉसेस आती है मेजर लॉसेस पाइप्स की बेंडिंग्स होगी तो फ्रिक्शनल लॉसेस ओके तो ये सारी लॉसेस आती है ओके एंड वही लॉसेस हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड होती है ओके सो हाउ कैन वी डिफाइन नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड इट इज एनर्जी इन द लिक्विड रिक्वायर्ड टू ओवरकम द फ्रिक्शन लॉसेस फ्रॉम द सक्शन नोजल टू द आई ऑफ इंपेलर विदाउट काउजिंग वेपोराइजेशन ओके ये हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड होती है ओके नाउ मैथमेटिकली आपको मैं समझाता हूं सपोज हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल हमारी क्या होती है दैट इज सपोज पीएस / रो जी माइनस पीबी / रो जी ओके यहां पर हमारी प्लस वीएस स्क्वायर / 2जी होती है ओके बट एक्सपेरिमेंटली एक्चुअली इसकी जो वैल्यू होती है वो बहुत लेस होती है सो
लेट्स नेगलेक्ट करते हैं एंड हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन एंड अवेलेबल क्या होती है पीएस बाय रो जी माइनस पीबी बाय रो जी। बट बुक्स में आप देखोगे ऐसे लिखा होती है, अगर आप यूनिवर्सिटी में अगर डिफाइन करोगे यूनिवर्सिटी एग्जाम में तो आपको ऐसे ही डिफाइन करनी है, बट फॉर अंडरस्टैंडिंग पर्पज मैं ये लेकर चल रहा हूँ। नाउ दैट इज पीएस बाय रो जी सपोज हमारी 10 यूनिट है एंड हमारी पीबी बाय रो जी हमारी 5 यूनिट है, तो 10 माइनस 5 हमारी 5 होगी, दैट इज नेट पॉजिटिव सक्शन एट एवरी लेवल। बट अगर आप जब पंप को सेलेक्ट करोगे, जब आप कोई पंप कंपनी में जाओगे और आप बोलोगे कि मुझे पंप चाहिए, तो कंपनी आपको दो चीजें बताएंगे। कंपनी आपसे पूछेगी कि भाई आपको कितनी प्रोसेस डेवलप करनी है, आपको कितनी हेड डेवलप करनी है, उसके अकॉर्डिंग वो क्या होगी जो करेक्ट सिलेक्शंस ऑफ पंप्स आपको प्रोवाइड करेगी, जो मैंने आपको यहां पर भी वही चीजें बताया था, पंप नोट सेलेक्ट करेक्टली, ओके मींस कोरिस्पोंडिंग टू जो हमारी प्रेशर्स होगी, कोरिस्पोंडिंग टू हेड होगी हमारी, उसके कोरिस्पोंडिंग हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल होनी चाहिए। तो पंप मैन्युफैक्चरर्स आपको बोलेगा ओके कि मैं आपको नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड दूंगा। हमेशा पंप मैन्युफैक्चरर्स आपको नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड प्रोवाइड करती है और हमें नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल खुद फाइंड करनी होती है, ओके। लेकिन जो हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड जो होती है वो हमारी पंप मैन्युफैक्चरर देते हैं, जो हमारी पंप मैन्युफैक्चरर हमें प्रोवाइड करते हैं, ओके। नाउ अब हमारी यहां पर क्या होगी, ये हमारी 5 जो है ये हमारी क्या है, नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल मींस आफ्टर स्ट्रेनर, बट हमारी स्ट्रेनर से लेकर आई ऑफ इंपेलर तक भी कुछ लॉसेस होगी। व्हाट काइंड ऑफ लॉसेस, सच एज मेजर लॉसेस, फ्रिक्शनल लॉसेस, बेंडिंग लॉसेस, ओके ये सारी लॉसेस होंगी ना, होगी जो स्ट्रेनर से आफ्टर स्ट्रेनर टू द आई ऑफ इंपेलर हमारी क्या होगी, कुछ लॉसेस होगी एंड वो लॉसेस क्या हो सकती है, बेंडिंग लॉसेस हो सकती है, फ्रिक्शनल लॉसेस हो सकती है, मेजर लॉसेस हो सकती है, सारी लॉसेस हो सकती है। कहां से कहां तक, आफ्टर स्ट्रेनर टू द आई ऑफ इंपेलर, ओके। अगर हमारी आई ऑफ इंपेलर तक फ्लूड रीच करती है एंड वहां फ्लूड की प्रेशर, अगर वेपर प्रेशर ऑफ फ्लूड एट दैट स्पेसिफिक टेम्परेचर अगर हमारी ज्यादा होती है, मींस एट द आई ऑफ इंपेलर अगर हमारी जो प्रेशर है फ्लूड की प्रेशर से अगर वो हमारी वेपर प्रेशर से ज्यादा होती है तभी हमारी कैविटेशन नहीं होगी। बट अगर हमारी फ्लूड एट द आई ऑफ इंपेलर तक रीच कर रही है एंड उसकी प्रेशर्स, फ्लूड प्रेशर्स अगर फॉल्स हो रही है, ओके वेपर प्रेशर्स से नीचे जा रही है, तो हमारी कैविटेशंस होगी। तो हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड जो होती है इंश्योर करती है जो हमारी लॉसेस हो रही है, ओके जो हमारी लॉसेस हो रही है आफ्टर स्ट्रेनर टू द आई ऑफ इंपेलर्स वो एक मिनिमम लेवल तक होनी चाहिए। अगर वो हमारी फॉल्स बिलो टू द वेपर प्रेशर हो रही है तब तो हमारी कैविटेशंस होगी ही होगी, ओके। सपोज मैंने यहां पर आपको बोला था पीएस बाय रोजी माइनस पीबी बाय रोजी मस्ट बी ग्रेटर देन 0, ओके। बट मैं आपको एक ऐसा केस बताऊंगा जो ये जो मैंने आपको थ्योरम बताया हूं ये हर जगह करेक्ट नहीं होता है, ये कहीं कहीं पीएस बाय रोजी माइनस पीबी बाय रोजी ग्रेटर देन 0 भी होगी बट हमारी पंप कैविटेट करेगी। यस पीएस बाय रोजी माइनस पीवी बाय रोजी अगर ग्रेटर देन 0 भी होगी तब भी हमारी पंप कैविटेट कर सकती है अगर हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन सेट रिक्वायर्ड सही नहीं है, तो अगर हमारी पंप की लॉसेस ज्यादा हो रही है। दिस नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड डायरेक्टली रिफर्स टू लॉसेस, पंप में हमारी कितनी लॉस हो रही है आफ्टर स्ट्रेनर टू द आई ऑफ इंपेलर। सपोज मैं एक एग्जांपल लेकर चलता हूं, नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल मैंने लिया पीएस बाय रोजी माइनस पीवी बाय रोजी दैट इज 10 माइनस 5 दैट इज 5 यूनिट। सपोज अब हमारी पी लॉसेस, पी लॉसेस हमारी है सपोज 4, पी लॉसेस हमारी है 4, तो यहां पर हमारी कैविटेशन नहीं होगी। क्यों नहीं होगी, क्योंकि अभी भी हमारे पास जो हमारी पी लॉसेस है ओके हमारी लेसर है नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल से। बट इफ पी लॉसेस इज 5, पी लॉसेस इज 5 That is, जो हमारी P losses है equal to हमारी vapor pressure head के equal हो चुकी है। Now cavitations might be occur, यहाँ पर cavitations होगी, but ये unit हमारी greater than 0 है। Net positive suction head available 10 minus 5, 5 that is greater than 0 है, but still if P losses is equal to 5, if P losses equal to 5 that is equal to the corresponding to vapor pressure head, then it might be
कैविटेशन, फिर भी हमारी कैविटेशन हो सकती है अगर हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल यहां पर ग्रेटर देन 0 है, बट हमारी अगर पी लॉसेस दैट इज प्रेशर हेड लॉसेस हमारी 5 है, हमारी इक्वल हो चुकी है, दैट इज पी लॉसेस इक्वल टू द कोरिस्पोंडिंग टू वेपर प्रेशर हेड, तो यहां पर हमारी कैविटेशन हो सकती है। ओके, सो इससे हम लोगों ने क्या कंक्लूजन निकाला, इससे हम लोगों ने बहुत ही अच्छी सॉल्यूशन निकाला है, दैट इज नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल मस्ट बी ग्रेटर देन नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड। ओके, नाउ अकॉर्डिंग टू हाइड्रोलिक इंस्टीट्यूट, हमारी एक इंस्टीट्यूट है जो हमारी पंप्स रिलेटेड हमारी एक्सपेरिमेंट्स करती है एंड बहुत सारी रिसर्च एंड एक्सपेरिमेंट करती है। ओके, तो अकॉर्डिंग टू हाइड्रोलिक इंस्टीट्यूट, ओके, मुझे एक्सपेरिमेंट की प्रूफ तो पता नहीं है कैसे उन्होंने प्रूव किया, बट यस दिस रिसर्च इज करेक्ट, अकॉर्डिंग टू हाइड्रोलिक इंस्टीट्यूट नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल ग्रेटर देन नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड, लेकिन हमारी मिनिमम 3 फीट होनी चाहिए, मींस हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल 3 फीट ग्रेटर होनी चाहिए नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड से। ओके, तो हमारी पंप कैविटेट नहीं करेगी, मिनिमम हमारी इतनी होनी चाहिए प्लस 3 फीट हमारी होनी चाहिए, दैट इज नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल मस्ट बी ग्रेटर देन 3 फीट ऑफ नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड। ओके, तो आज की हमारी नेट पॉजिटिव सक्शन हेड एंड कॉजेज ऑफ कैविटेशंस थी, अगर आपको यहाँ पर कहीं भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो। ओके, सो ये आज की लेक्चर्स थे, मैंने लगभग सारी चीजें कवर कर दी है, और नेक्स्ट लेक्चर्स में अगर हो सकता है तो मैं कुछ एक्सप्रेशंस आपको बताऊंगा नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड अवेलेबल्स की, मीन्स मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस। ओके, तो ये आज के लेक्चर्स थे, लास्ट हम लोगों ने क्या कंक्लूजन निकाला, जो नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल होती है मिनिमम 3 फीट ग्रेटर होनी चाहिए नेट पॉजिटिव सक्शन हेड रिक्वायर्ड से। ओके, तो ये आज की लेक्चर्स थी, आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आई होगी, अगर आपको कहीं डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो। ओके, एंड अगर आपको ये लेक्चर्स इंफॉर्मेटिव लगा तो प्लीज आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें आपके लिए वीडियो कितनी इंफॉर्मेटिव रही, एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप अपने फ्रेंड्स में शेयर करो, एंड प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल, एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।